फ्रेंड्स, ये मैंने कट कर लिया है, कट करके बाहर निकाल दी जैकेट को। देखिए ये निकल नहीं रहा था उसमें से, तो और ये निकालने के चक्कर में ये पॉट टूट भी गया है यहाँ से, साइड से है। तो इसे भी रिपेयर करना होगा। पहले मैं इसमें होल भी कर लूँ। ये कैंडल वगैरह से काइयाँ होता तो काइयाँ से कर लेती, अब इतने बड़ा लेके गैस के पास तो जा नहीं सकती, तो इसीलिए जुगाड़ से कर रहे हैं इसमें होल। ये होल करने के बाद में इसे रिपेयर भी करना होगा, टूट फूट जो हो गई है इसमें। इसीलिए ये किया था कि इसके सपोर्ट मिल जाए इसे, है ना। अब इसमें ये थोड़ा सा पानी, सीमेंट मिला के, और ये डॉक्टर फिक्सिट, थोड़ा सा सीमेंट मिला के, डॉक्टर फिक्सिट मिला के इसमें हम पूरी तरह से इसमें इसकी चारों तरफ से लगा देंगे इसके। ये डॉक्टर फिक्सिट ये हम डालेंगे इसमें। ये साइज़ के हिसाब से अपने डालना है। अगर आपका छोटा पॉट है तो एक ढक्कन डालो, बड़ा पॉट है तो ज़्यादा, है ना। अब मेरा बड़ा है तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा डालूँगी, क्योंकि नीचे भी लगाना है, ऊपर भी लगाना है ना। तो मैं ये पूरा ये तीन या 4 ढक्कन डालूँगी इसमें। और इसमें ब्रश की हेल्प से पूरे में लगा देंगे। अगर ऐसी रोड़ी वगैरह सीमेंट की हो गई है तो थोड़ा सा मैं क्लियर कर लूँ साफ़ करके। और ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद में मैं आपको दिखाती हूँ। नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, पहला वीडियो भी बहुत लंबा हो गया था। अब उसके बाद में सूखने के बाद में हम इसमें पेंट करेंगे, है। मैं इसमें तो रेड पेंट कर रही हूँ। पहले पेंट करने के बाद में मैं आपको पूरा दिखाऊंगी। ये मेरा ऑयल पेंट है, ये 100 ग्राम की डिब्बी लेके आई हूँ मैं। ये तो पहले लेके आई थी, कुछ वो मटकी वगैरह पेंट की थी तो वो यूज़ कर रही हूँ। इसमें थोड़ा सा वाइट कलर मिला के पिंक कलर बना लूँगी, है ना। लीजिए फ्रेंड, हो गया कंप्लीट ना, सुंदर लग रहा है ना। इसमें मैंने कुछ नीचे बरबीना लगा दिए हैं, ऊपर पिटूनिया लगा दिया है। ओके फ्रेंड्स, मेरा वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो। ओके फ्रेंड्स, प्लीज़ नया चैनल है, हेल्प करो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 शेयर करो। कोई कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हो। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।